अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने चैनल फूड से आपके लिए लाई हूँ मज़ेदार बारबेक्यू। और ये हैं 1 इंच की बोटियाँ जिसमें मैंने मज़ेदार मसाला लगा के इसको मैरिनेट करके रख दिया है। मेरा नया चैनल है तो आप इसको सब्सक्राइब करें। ये बिगिनर्स के लिए है जो अभी कुकिंग इतनी अच्छी नहीं जानते। और साथ में बना रही हूँ बिहारी कबाब जिसके अंदर मसाला डाल के मैंने अच्छी तरह पीस लिया है। अगर चाहते हैं मेरी रेसिपीज़ आप तक आएँ और आप इसको ट्राई करें तो सब्सक्राइब करें मेरा चैनल। ये बेहतरीन एक हाथ से बाइंडिंग हो गई है कबाब की। थैंक यू।